चीकू, कौन खाएगा पहले चॉकलेट? चीकू 1, चीकू 2, चीकू 1, चीकू 2, चीकू 1, चीकू 2, चीकू, चीकू 3। आप देख सकते हैं यहाँ पर उन्होंने चॉकलेट लूट लिया है। पूरा नहीं दूंगा मैं इन लोगों को। दोनों मिलकर खा रहे हैं। चल उसको दे, चीकू 2, चीकू 1 को दे।